नहीं, हम क्या करें, मर जाए हम फुर्सत निकाल के। जब भी कोई काम का सीजन शुरू होता है, अल्लाह ताला शदीद आजमाइश लेता है अपने बंदों की। अब समझ नहीं आता कि खुशी से मरें या अफसोस से मरें। कल गाड़ी सर्विस करवाई थी कोई अरसे बाद, कोई मुझे लगता है साल बाद शायद करवाई होगी, और अल्हम्दुलिल्लाह आज बारिश, गाड़ी वापसी रूटीन पे आ गई है। और इतना अच्छा मौसम है, और इतने अच्छे मौसम में बताओ कौन वर्किंग करना चाहेगा। समझ से बाला तरेंगे मामला। इतनी तेज बारिश भी होती है, और बारिश और साथ में तूफानी बारिश, और अभी भी मौसम ऐसा बना हुआ है कि कुछ नहीं प्रिडिक्ट किया जा सकता। क्या बात है जी, जितनी तारीफ कीजिए कम है। जून का माह है और ऐसा शानदार मौसम है।